जरा मीठ त्यानंतर जरा असं जरा, त्यान जरा, जरा मिक्स करायला पाहिजे आलं नाही अजून आलं नाही आले लसूण पेस्ट नंतर दिण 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 कोथिंबीर अरे वो दाचरे आचरे मु रुको आचरे मु तो डाला है कांदा डाला है तो इसमें धनिया पाउडर डाला है धनिया पाउडर अभी खोबरे का पाउडर डालना बाकी है ये सब के मसाला करके रखा है मसाला पीस के रखा है ये थोड़ा डालेंगे तो अच्छा शीट जैसा होगा और बढ़िया लगेगा देखने में एकदम चमकीला दिखेगा ये आले लहसुन का और खोबरे का पेस्ट है ये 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 मसाला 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 है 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 ते है तेल तेल में में डालना डालेंगे ये सुवान मसाला मसाला है। ये भी एक, एक चमचा डालना पड़ेगा खमंग बढ़िया वास आ रहा है उसका फिर बीच बीच में थोड़ा रस्से पे तामड़ा पाड्रा रस्से पर धनिया पाउडर डालना पड़ता है अभी इसमें डाला है सुहाना का एवरेस्ट मसाला अभी अभी गिरवी गिरवी के लिए आला लहसुन का पेस्ट डाल रहे हैं। एकदम दिखने को बढ़िया दिख रहा है सुहाना मसाला एक चमचा डालेंगे नहीं चार किलो केजी है चार केजी जी मटन है चार केजी। दो जी दो, दो चम्मच चार के के लिए दो चम्मच डालना पड़ेगा दो लाल तीखी मिर्ची डालना पड़ेगा चार के जी किचन चिकन में लाल टीका डाला है पूरी यहाँ पे गिरवी होके तैयार है अभी आज भी इसमें से कट थोड़ा इसमें से निकाल के डालेंगे सरे एtham चोत तो तो मसाले एकदम बढ़िया दिख रहा है बास्की कटेक करते येणार पाणी होता येईल म्हणजे आपण तेवढा तडा तापी घ्या